Nice place. Yes, it is. वैसे एक जगह है जो यहाँ से कहीं ज्यादा बेहतर है। मतलब? You know, एक ऐसी जगह जो तुम्हें माफ कर दे। A place that forgives you. Will you please tell me, आप क्या कहना चाहती हैं? Okay, let me think कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। You know, जब हम कोई गलती कर देते हैं तो ऐसा बहुत कम होता है कि लोग हमें माफ कर दें। कह तो देते हैं कि जाओ माफ किया, लेकिन दिल से माफ नहीं कर पाते। Well, that's life. कुछ लोग ऐसे ही होते हैं, वो आसानी से बोलते नहीं। सत्य वचन, लेकिन कुछ लोग माफी के काबिल भी तो नहीं होते। They don't deserve to be forgiven, don't you think? I don't want to sound rude, लेकिन सब बातों का यहाँ क्या मतलब? You know what I think? Life is made up of choices. हम जो रास्ते चुनते हैं, जो decisions लेते हैं, उन पर depend करता है कि life में हम कहाँ पहुँचते हैं। और कुछ लोग गलत रास्ते चुन लेते हैं और Yes, yes. कुछ लोगों के साथ होता है ऐसा, लेकिन हम अपनी गलती को सुधार भी तो सकते हैं। Can start afresh, you know? कुछ गलतियों को सुधारा नहीं जा सकता। Everyone cannot start afresh. In our life, we have a choice to live a full normal life or to live in misery and mistakes we ignore. I know that. वैसे मनीष, बहुत कम लोग होते हैं जो ये मानते हैं कि हमारे यहाँ होने का कोई पर्पस है। वो समझते हैं कि हम यहाँ यूं ही टपक पड़े हैं। उनका मानना है, Have fun before you're gone forever. That's okay. लेकिन आप मेरा नाम कैसे जानती हैं? I don't remember telling you my name. You're right. तुमने अपना नाम नहीं बताया। तो फिर आप कैसे जानती हैं? Have you met before? Mr. Manish, मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ। सब कुछ मतलब? Who are you? And would you care to tell me how? You have your reasons to live, as did I, and this is where it all led to. You are kidding, right? You are playing some prank with me. This is no joke. No prank, Manish. मैं तुम्हें जानती हूँ। Actually, मैं तुम्हें तुमसे भी ज़्यादा जानती हूँ। I know every detail, every memory, every secret of yours. कौन हो तुम? There's no way you can know anything about me. I'm sure मैं तुमसे कभी नहीं मिला। I do know you, Mr. Manish Ashok Sharma, age 27. Your mother died when you were 7. Your father, a famous lawyer, married again. You were the only lonely child of your family. You hated your stepmother, and you hated every woman you met in your life. And you met many. You hated even those whom you loved or whom you claimed you loved. You used to have anger issues, and now here you are, walking all alone in this park. कौन है तू? कौन है तू? या तो मुझे बता दे कौन है तू, वरना How do you know all this? I am your past. My past? क्या बकवास है ये? उस एक्सीडेंट के बाद तुम अपनी याददाश्त खो चुके हो, है ना मनीष? एक्सीडेंट? लेकिन तुम्हें उस एक्सीडेंट के बारे में कैसे पता? Relax. Take it easy, Manish. मैं इसलिए यहाँ आई हूँ आज, क्योंकि मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि
कि उस दिन क्या हुआ था। बैठो, ये बेंच तो तुम्हें वैसे भी बहुत पसंद है ना, और अब तो मुझे भी। बैठो। तुमने कभी सोचा है कि तुम हर शाम इसी पार्क में आती हो और इसी बेंच पर बैठती अकेले हर दिन? इट्स जस्ट अ पार्क। और भी तो पार्क है शहर में, और भी तो बेंच है इस पार्क में, लेकिन तुम इसी बेंच पर आकर बैठती हो, क्यों? क्योंकि मुझे पसंद है ये पार्क, ये बेंच, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है यहाँ, अपनेपन का एक एहसास। Why should I be explaining this to you anyway? Who the hell are you? Oh, this is called Teja Vu. तुम्हें लगता है कि तुम पहले भी यहाँ कभी आए, लेकिन तुम्हें याद नहीं कब। That's why you keep coming back. This is where your past takes place. At this park, on this bench, are your forgotten memories, brother. कैसी लगी जगह? Yeah, it's okay. मुझे बहुत पसंद है। So quiet. It is. बैठो। देखा? तुम्हें उस बोरिंग पार्टी से बचाकर कितनी खूबसूरत जगह लाया हूँ। I like you, Priya. I really like you. I find you very pretty and hot. I think it's time. We should start going out. Be a couple. Me and you. How about that? I don't like you that way, Manish. Which way? वैसे मुझे ना सुनने की आदत नहीं है। सब पसंद करते हैं मुझे। I mean, all the pretty girls like me. I'm sorry, Manish. I don't. Oh, come on, Priya. Don't be so rude. It's me we are talking about. मुझे पता है तुम भी ये करना चाहती हो। तुम ये मत कहो कि मैं तुम्हें पसंद नहीं। मनीष प्लीज। आई सेड नो। तुमने सुना नहीं है क्या? आई डोंट नो हु सेड इट। कॉल करे सो आज करे सो। मनीष प्लीज। आई सेड नो। नो मींस नो। नो हु नेवर सेज नो टू मी। नेवर माय डार्लिंग। ओ या वेल आई जस्ट डिड। यू ब्लडी बिच। यू डिड इट। यू डिड इट। No, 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 did you hear that now? Did you hear that? Never said that again to me. Never said that again to me. Yeah. Oh shit.
और फिर उस दिन तुमने उसे इसी पार्क में इसी बेंच के नीचे दफना दिया। नो। घर जाते समय नो। तुम अपने होशो आवाज में नहीं थे, सड़क के बीचों बीच चल रहे थे। एक कार आई और तुमसे टकरा गई। You received serious head injuries. तुम कुछ दिन कोमा में रहे थे and then you recovered. लेकिन उस एक्सीडेंट से पहले की सारी याददाश्त तुम खो चुके थे and the body of that missing girl was never found. No, I don't believe you. Believe me or not, but this is what you have done. You're talking nonsense. Utter nonsense. ये मेरे साथ क्या हो रहा है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। Forget that. लेकिन दोबारा ये किसी और के साथ नहीं होना चाहिए। कौन हो तुम? I am your past. My bed will now be your bed. God may forgive you, but I never will.